So, hello everyone. Today we are going to discuss about the what is cyclone Nisarg and everything about the cyclone. So, let's start with the some news. And those news are, first news is cyclone Nisarg PM receives cyclonic condition in western coast, and they also deployed some NDRF team. That is almost 33 teams of the NDRF are deployed in Gujarat and Maharashtra. So, almost 10 NDRF team are deployed in the Mumbai, Thane and other parts of the Maharashtra like Kokan region, even though Sindhudurga, Raigad, etc. regions of the west coast of the Maharashtra. So that was the news. And even though BMC has kept its disaster control room and all necessary departments on high alert, and all 24 wards office have been ordered to relocate people living in flood prone areas to nearby school. Okay, so they already started preparing to tackle with this cyclone Nisarg condition. So Gujarat administration is shifting around 80,000 people from low lying areas in coastal district of Bharuch, Surat, Valsad, Navsari, and to tackle with the Nisarg cyclone. Okay, so NDRF and SDRF, means State Disaster Response Force and National Disaster Response Force, are engaged in shifting evacuation of the works. Okay. So what is the exactly NDRF? So NDRF is generally work under the NDMA, means National Disaster Management Authority, and it is a specialized force constituted for the purpose of specialist response to a threatening disaster situation or disaster under the Disaster Management Act 2005. So NDRF is under working generally under the NDMA. So what I said ki NDMA ke under ye work karega, and NDMA जनरली डायरेक्टली पीएम के अंडर आता है। यहाँ पे अगर आप देखोगे इसका फॉर्मेशन 2006 में हुआ था अकॉर्डिंग टू दिस एक्ट एनडीआरएफ का। सो एग्जैक्टली मोटो इनका अगर देखेंगे सेविंग लाइव्स एंड बियॉन्ड। सो मिनिस्टर इसके होते अमित शाह, तो इसके होम अफेयर्स के अंडर आएगा, बट एनडीएमए डायरेक्टली किसके अंडर आएगा, पीएम के अंडर आता है। ओके, सो नोडल मिनिस्ट्री इसकी कौन सी होगी, तो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स। The head of the NDRF is designated as the director general, and the director general of NDRF is an IPS officer. Okay, so generally IPS officer ye head hote hain NDRF ke. So director general wears uniform and badges of rank of an army 3-star general. Okay, so just remember ki ye normal IPS ka uniform nahi hota inka, to inka uniform kaun sa hota hai, to army ka uniform hota hai, that is 3-star general ka. Okay, so the responsibility of managing disaster in India is that of the government of India. तो इनको collaborate करना पड़ता है, means cooperation करना पड़ता है कि state के साथ। तो national disaster response force, अगर कहाँ पे भी calamity आती है, any disaster आता है, cyclone होगा, tsunami होगा, या फिर जैसे कि multiple biological disasters भी हो गए, तो सबके लिए क्या होगा, NDRF वहाँ पे deploy हो सकते हैं and वो state को cooperate करता है। Okay, so इसका headquarter अगर देखोगे तो दिल्ली में आएगा, अंत्योदय भवन, वहां पे भवन अंत्योदय भवन में हेडक्वार्टर है इसका। तो वो आपको याद रखना चाहिए यहाँ पे, ठीक है। देन इसका की डॉक्यूमेंट अगर देखा जाए तो दैट इज डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005 होगा। ओके, सो इनके इनके मल्टीपल रिस्पांस फोर्स होते हैं, एंड वो रिस्पांस फोर्स अगर आप देखोगे एनडीआरएफ के, सो दे आर ऑलमोस्ट 12 यहाँ पे रिस्पांस फोर्स है। सो जो कि आसाम में, वेस्ट बंगाल, ओडिशा एक्सेट्रा, एंड पुणे में, महाराष्ट्र में, तो डिफरेंट यहाँ पे एनडीआरएफ के रिस्पांस फोर्स है, जहाँ पे मोस्टली कौन से आर्मी के लोग होते, तो बीएसएफ हो सकते, सीआईएसएफ हो सकते, सीआरपीएफ, आईटीबीपी, एसएसबी आल्सो। तो ये सब इनके कुछ सेंटर्स हैं या फिर रिस्पांस फोर्सेस यहाँ पे डिप्लॉय किए हुए हैं, ठीक है। सो लेट्स मूव टू अवर टॉपिक, दैट इज निसर्ग फर्स्ट ट्रॉपिकल साइक्लोन सिंस 1891 दैट मे हिट महाराष्ट्र कोस्ट ड्यूरिंग द जून, ठीक है। तो 1891 के बाद यहाँ पे हिट होने वाला है, दैट इज निसर्ग साइक्लोन, बिकॉज जनरली वेस्टर्न कोस्ट ऑफ महाराष्ट्र या फिर वेस्टर्न कोस्ट ऑफ कर्नाटक आल्सो, तो यहाँ पे जनरल वेस्टर्न कोस्ट पे ज्यादातर साइक्लोन हिट नहीं होते इंडिया में, तो वो ईस्ट कोस्ट पे सबसे ज्यादा हिट होते हैं। बट इस साल यहाँ पे निसर्ग की प्रोबेबिलिटी है कि महाराष्ट्र को हिट करके वो एमपी तक एक्सटेंड हो सकता है। सो एज पर द एमडी साइक्लोन ई एटलस रिपोजिटरी दैट ट्रैक्स ट्रॉपिकल साइक्लोन एंड वेदर डिप्रेशन ओवर द नॉर्थ इंडियन ओशन सिंस 1891, no weather system has turned into a cyclone and made landfall near the Mumbai. So land, what is landfall? So ये हम बाद में देखेंगे कि जब cyclone, in short अभी discuss करते हैं कि जब cyclone, कोई भी cyclone, जैसे over the sea flow होता है, over the ocean flow होता है, and जब वो land के first part को hit होता है, that means coast को hit होता है, उसका eye of the cyclone, तो वो part को जब eye touch करेगा,
कोस्टल पार्ट को या लैंड पार्ट को, तो वो एरिया को हम क्या कहेंगे, लैंडफॉल। तो उसका लैंडफॉल फर्स्टली कहां पे हिट होने वाला है, मुंबई में, ठीक है। सो दैट इज द इंपॉर्टेंट पार्ट। एंड ओनली टू डिप्रेशन इन 1948 1918 हैव कम क्लोज बट नेवर टर्न इनटू अ ट्रॉपिकल साइक्लोन ड्यूरिंग द जून एक्सेट्रा। सो अभी तक नॉर्मल डिप्रेशन मींस लो प्रेशर लाइक कंडीशंस फॉर्म हुई थी बट कोई साइक्लोन यहां पे हिट नहीं हो पाया था, तो वो एक पॉइंट इंपॉर्टेंट हो सकता है। बट लैंडफॉल ऑफ साइक्लोन निसर्ग ये इंपॉर्टेंट होगा कि एक्जैक्टली इसका रूट देखो कि June 1, 11:30 को ये डिप्रेशन जनरली स्टार्ट हुआ था। डीप डिप्रेशन मीन्स डीप लो प्रेशर स्टार्ट होता है एंड उसके बाद इसका मूवमेंट स्टार्ट हुआ टूवर्ड द मुंबई एंड एक्जैक्टली ये मुंबई में June 2, 11:30 को यहाँ पे साइक्लोनिक स्टॉर्म स्टार्ट हुए। एंड ऐसे एक्सपेक्टेड है कि ये बाद में और भी आगे नाशिक एक्सेट्रा या फिर एमपी के कुछ पार्ट में एक्सटेंड हो सकता है। सो That is about the Nisarga and इसके impact बहुत हो सकते हैं because ये some of the इसके severe depressions यहाँ पे आपको दिख रहे हैं। Cyclone Nisarga may make a landform here Mumbai June 3, bringing strong winds, heavy rain and possibly storm surge. ठीक है, so to the city before the monsoon season in the region according to the IMD. So the southwest monsoon season reached Kerala on 1st of June. The system lay as a depression around 340 km southwest of the Panjim, 630 km southwest of the Mumbai. Okay, so it will intensify into cyclone on June 2 and June 2 evening generally means today. So after which it will be move north, begins the but curve northeast. Means exactly देखो यहाँ से फिर क्या होगा, ये north east की तरफ turn करने वाला है, ठीक है, इसका expected path है. So Nisarga will be the first cyclone to hit Maharashtra coast since 1891. तो उसके बाद ये ऐसा साइक्लोन मतलब ऑलमोस्ट 130 इयर्स के बाद ऐसा साइक्लोन होगा कि जो हिट करेगा महाराष्ट्र के मेजर पार्ट्स में या फिर मुंबई लाइक रीजन में। तो जनरली देखो साइक्लोन वैसे यहाँ पे अगर अरेबियन सी में अगर साइक्लोन क्रिएट होते या इंडियन ओशन में साइक्लोन क्रिएट होता है तो उसका जनरली पाथ अगर देखा जाए तो ओमान, येमेन या फिर वी कैन से ईरान का कुछ पार्ट होगा या फिर एक हम बोल सकते हैं कि पाकिस्तान का कुछ कोस्टल पार्ट होगा या मैक्सिमम गुजरात तक हिट होता है। बट उसके यहाँ पे अगर आप देखोगे तो हिट नहीं होता है एंड केरला में पॉसिबल होता है बहुत टाइम, बट ये पार्ट में लाइक महाराष्ट्र, कर्नाटक, गोवा ये पार्ट में पॉसिबल नहीं होता है। तो क्यों नहीं होता है वो हम आगे डिस्कस करते हैं। सो लास्ट लाइक साइक्लोन सेम ऑलमोस्ट हिट होने लाइक कंडीशन थी लास्ट ईयर 2019 में। सो दैट वॉज द साइक्लोन वायु फॉर्म इन जून लास्ट ईयर वॉज सेट टू मेक लैंडफॉर्म अलोंग द महाराष्ट्र कोस्ट फॉर अ वाइल बट द साइक्लोन हाउएवर मूव टू द गुजरात। बट ये साइक्लोन क्या कहाँ पे मूव किया, गुजरात को, बिकॉज ऑफ ट्रेड विंड्स। तो इन शॉर्ट में अभी आपको बताता हूँ कि ट्रेड विंड्स यहाँ पे फ्लो होते हैं इंडिया मतलब ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के साउथ में अप टू द 0 degree इक्वेटर या फिर 5 degree एक जनरल हम टेंटेटिवली पकड़ते हैं। तो यहाँ पे ईस्टरलाइज फ्लो होते हैं। सो द विंड्स फ्लोज फ्रॉम ईस्ट टू वेस्ट। तो ये जब ईस्ट टू वेस्ट फ्लो होंगे तो जनरली यहाँ पे साइक्लोन क्रिएट होगा। तो ईस्टरलाइज की वजह से ये कहाँ पे मूव करते हैं, वेस्ट की तरफ। ओके, सो जस्ट रिमेम्बर फॉर नाउ, इन शॉर्ट हम देखते हैं कि ईस्ट टू वेस्ट मूव करता है सो दैट ये साइक्लोन भी वेस्ट की तरफ पुश हो जाता है। सो दैट्स व्हाई ये कोस्ट सिक्योर हो जाती है। बट अभी जो कंडीशन है निसर की तो वो क्या है कि इंटेंसिफाइड साइक्लोन है, उसकी स्पीड ज्यादा है। सो दैट्स व्हाई दे आर अपोजिंग टू ट्रेड विंड्स, इवन दो दे आर क्रॉसिंग टू द ट्रेड विंड्स, उनकी इंटेंसिटी भी कम कर रहे हैं एंड हिट हो रहा है महाराष्ट्र में। ओके, सो मूवमेंट मोस्ट ऑफ द जून साइक्लोन इन द पास्ट हैव either move to the Gujarat or Pakistan etc. We already discussed about that and southwesterly becomes the strong etc. यहाँ पे rotation कैसा होता है तो वो भी हम आगे देखने वाले, counter clockwise होता है northern hemisphere में generally cyclone कैसे कि counter clockwise उनका high pressure से जब low pressure की तरफ आते हैं तो ये counter clockwise में direction में spiral movement होता है। okay, so next is exactly देखो easterlies का ये part है कि जो जहाँ पे आपको clear हो जाएगा कि trade wind generally easterlies pattern में East to West, so that यहाँ पे जहाँ पे भी India for example तो Bay of Bengal में create होगा तो ये East West को उसको push करेंगे। So that's why Amphan भी last आया था तो उसने Odisha वगैरह coast को generally या even though in West Bengal and Bangladesh यहाँ पे hit किया था। Okay, so that is the point. But यहाँ पे जब आएगा तब Arabian Sea में, so वो कहाँ पे push करेंगे, not toward India but toward the some Middle East Asia या फिर हम बोल सकते कि Oman, Yemen etc. parts में hit कर सकते। Okay, so similarity अगर देखोगे अम्फान एंड निसर्ग में, अम्फान एंड नाउ निसर्ग, the anonymously warm ocean temperature aided their genesis and rapid intensification means in short time इनका intensification हुआ because ocean surface temperature were consistently above 30 degrees Celsius। तो
जब ओशन टेम्परेचर डिफ्रेंसिएशन क्रिएट होता है, प्रेशर ग्रेडियंट क्रिएट होता है, तब जाके क्या होता है कि ऐसे यहाँ पे साइक्लोन्स क्रिएट हो सकता है। और मेजर रीजन यहाँ पे क्या होगा कि सी सरफेस टेम्परेचर जब इंक्रीज होगा तभी ऐसे हार्ड साइक्लोन्स क्रिएट हो सकती है, इंटेंस साइक्लोन क्रिएट होते हैं। सो रिजल्ट इज दैट द हाई टेम्परेचर एड रैपिड इंटेंसिफिकेशन ऑफ द साइक्लोन सिस्टम। सो द इम्पैक्ट क्या है इसका कि प्रोग्रेशन ऑफ द साउथ वेस्ट मानसून एक्सेट्रा, उस पर भी इम्पैक्ट हो सकते हैं इसके, तो वो भी आपको देखना है। बट अभी तक तो फिलहाल उसके रिगार्डिंग और कुछ ऐसा डेटा नहीं है, ठीक है। सो नेक्स्ट इज की एग्जैक्टली ये नेमिंग वगैरह निसर्ग कैसे हुआ है, तो 2000 में ये जनरली नेमिंग स्टार्ट हुआ, IMD जनरली इसका नेमिंग करता है, या फिर RSMC के सेंटर से टोटल, तो RSMC ने IMD को जो पावर्स है तो वो डिप्लॉय किया कि आप इसको नेमिंग कर सकते हो। तो ऐसे टोटल 8 कंट्रीज की लिस्ट है जो कि 2004 से स्टार्ट हुआ था एंड अभी एंड हुआ है वो लिस्ट का इन द अम्फान, मतलब अम्फान एक लास्ट था वो लिस्ट में। सो दैट्स व्हाई अभी न्यू लिस्ट क्रिएट करना इंपॉर्टेंट था। सो वही RSMC इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इन्फॉर्मेशन, एडवाइजरी एंड वार्निंग रिगार्डिंग द स्पेसिफिक प्रोग्रामिंग दे हैव पार्ट ऑफ एग्रीड बाय द कंसेंसस ऑफ WMO एज अ पार्ट ऑफ वर्ल्ड वेदर वॉच। तो मे बी ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इनका एग्जैक्टली कंसेंसस होगा या फिर ये पावर्स RSMC को इनिशियली अगर देखा जाए तो वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ही करना था, ऑर्गेनाइजेशन करते थे, बट उसके बाद अभी ये पावर RSMC और उसका सेंटर IMD, तो IMD से मेजरली ये हैंडल होता है। एंड IMD ने फिर क्या किया, इंडिया ने क्या किया कि अदर कुछ ऐसे कंट्रीज है कि जहाँ पे इंडियन ओशन, बे ऑफ बंगाल एंड अरेबियन सी के साइक्लोन हिट होते तो उनको ये पावर डिस्ट्रीब्यूट किए। ओके, so there are 6 such meteorological centers in addition to 6 regional tropical cyclone warning centers. So ye hum aage dekhenge thoda sa. So new list of cyclone, generally the new list comprises of 169 names including 13 from India as Gati, Tej, Aag, Neer, Vyom, Chahar ya Jaladi etc. So aise kuch naam diye India ne, so wo hum aage dekhenge list mein. So background kya hai ki abhi nisarg ka dekhenge to nisarg ye naam kisne diya hai, so it was given by the Bangladesh, ठीक है, because वो list में पहले आता है, जैसे कि हम capital wise अगर देखेंगे तो B पहले आएगा, then I आता है, then M like this and O P S, तो जैसे capital wise पहला number आता है Bangladesh का, फिर second India, then third is Maldives, next Myanmar etc. okay, so the Amphan last जो था list में, जो 2004 में list तैयार की गई थी, तो उसका last Thailand का नाम था, Thailand का number था और वो last name था Amphan, ठीक है, तब जाके ये लिस्ट खत्म हुई थी। सो दैट्स व्हाई अभी न्यू लिस्ट क्रिएट किया है, तो वहां पे वो आगे हम देखने ही वाले हैं। सो इसका नेमिंग प्रॉपरली किया जाता है एंड उसके बाद 8 कंट्रीज उसको नेमिंग करते हैं, सो वो भी आपको याद रखना है। एंड उसके बाद कुछ रीजनल भी नाम होता है, तो वो भी एक इंपॉर्टेंट है कि जैसे टाइफून जनरली कहा जाता है, जैसे हमारे यहाँ पे साइक्लोन बोलते हैं हम, तो वैसे टाइफून कहा जाता है साउथ चाइना सी में, या फिर चाइना सी का जो पार्ट है वहां पे, या सम ऑफ द पैसिफिक पार्ट में, या हरिकेन्स हम इसको बोलते हैं वेस्ट इंडियन आइलैंड्स, या फिर वी कैन से द गल्फ ऑफ मेक्सिको, या फिर जो US के कोस्ट को हिट होते हैं, सो उनको हरिकेन्स बोलते हैं, ठीक है। सो टोर्नेडोस भी कुछ एरियाज में कहा जाता है वेस्ट अफ्रीका या सदर्न USA के पार्ट में, एंड विली इन ऑस्ट्रेलियाज, ओके, सो ऑस्ट्रेलिया के नॉर्थ ईस्ट पार्ट में भी ये हिट होते हैं ट्रॉपिकल साइक्लोन्स, उनको विली कहा जाता है लोकली। सो न्यू लिस्ट में अगर हम देखेंगे, सो बांग्लादेश ने देखो फर्स्ट नाम दिया है, दैट इज निसर्ग लिस्ट 1 ही है, तो ये नाम अभी हो गए कंसेक्यूटिवली आने वाले कुछ पीरियड के लिए, ठीक है। तो अभी फॉर एग्जांपल 2020 में ये लिस्ट 1 का फर्स्ट नाम है, ठीक है। वैसे तो इस साल फर्स्ट साइक्लोन था अम्फान, ठीक है, वो लास्ट लिस्ट में ही कवर था, बट अभी इस साल का सेकंड साइक्लोन है, दैट इज निसर्ग, एंड वो लिस्ट 1 का नाम है, दैट इज निसर्ग, ओके। सो इसके बाद जो भी साइक्लोन आएगा तो उसका नाम क्या होगा, गति, उसके बाद ईरान का नाम होगा, दैट इज नीवर एक्सेट्रा। सो ये कुछ नाम है, बट देखो ये लिस्ट में एक इंपॉर्टेंट थिंग ऐसे है कि यहाँ पे कुछ कंट्रीज नए ऐड हो गए, ठीक है, सो वो एक इंपॉर्टेंट थिंग मुझे यहाँ पे लगती है कि लाइक कतार होगा, सऊदी अरेबिया है, देन उसके बाद यूनाइटेड अरब एमिरेट्स है, तो इनके कुछ नाम यहाँ पे न्यूली एडेड है। सो दैट्स व्हाई ये लिस्ट थोड़ी लंबी होने वाली है, एंड टोटल लिस्ट 13 है, 13 लिस्ट है, और यहाँ पे अगर देखोगे आप तो कुछ कंट्रीज यहाँ पे इंक्रीज हुए, सो यू हैव टू गो थ्रू दिस ऑल न्यू कंट्रीज ऑल्सो, ठीक है, जिन्होंने ये नाम दिए। सो नेक्स्ट अम्फान जो आया था मई मंथ में, लास्ट मंथ में ही हम कहेंगे कि सुपर साइक्लोनिक स्टॉर्म था, एंड उसके बाद वही निसर्ग है, ये नॉर्मल डिप्रेशन था, सो उसके कुछ ऐसे इम्पैक्ट वगैरह भी आपको नहीं दिखेंगे। तो निसर्ग का जो अभी प्रेजेंट आपको दिख रहा है, तो इट इज साइक्लोनिक स्टॉर्म कंडीशन में, 65 किलोमीटर पर आवर, बट ये इंक्रीज होगी ऐसे एक्सपेक्टेड है, बट राइट नाउ तो अभी उतनी स्पीड दिख रही है। सो वेस्ट इंडिया में इसका क्रिएशन है, ये फर्स्ट वाला जो था वो बे ऑफ बंगाल, इंडिया, बांग्लादेश,
यहाँ से जनरल भूटान तक एक्सटेंड हुआ है श्रीलंका तक, तो उसके लॉसेस डैमेजेस भी आपको दिए, 128 डेथ्स हुई थी एंड यहाँ पे अभी तक कुछ डेथ अभी दिखेगा, मतलब एक दो दिन बाद आपको समझ जाएगा, ठीक है। सो अम्फान वॉज द लास्ट एंड उसके बाद अभी देखो मे मंथ में अभी ये सेकंड आया, दैट इज निसर्ग, ठीक है। सो जून में अभी स्टार्ट हुआ है जनरली, तो इट इज निसर्ग, ठीक है। तो जैसे आगे आएगा तो हम इसको आगे नोट करेंगे, ठीक है। तो ये साइक्लोनिक स्टॉर्म पैटर्न में आता है एंड जहां पे सुपर साइक्लोन होगा मींस 220 किलोमीटर प्लस इसकी स्पीड होगी, तो हम उसको ये कलर से शो करेंगे, अम्फान जैसे शो किया। सो लास्ट कुछ डेट्स अगर देखते हैं तो साइक्लोन से डेट्स अगर लास्ट कुछ ईयर्स में अगर देखा जाए, लास्ट 3 ईयर्स में, तो ओखी से 365 डेट्स हुई थी जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है एंड उसके बाद 1999 में 1000 डेट्स के आसपास हुई थी। तो ऐसे मतलब डेट्स बहुत है कि जैसे एक साइक्लोन था ग्रेट बोला साइक्लोन 1970, सो उसमें ऑलमोस्ट 2 to 3 lakh डेथ हुई थी, तो वो एक इम्पोर्टेंट था। सो वो कुछ क्वेश्चंस भी आए थे सीडीएस एग्जाम में एक्सेट्रा। सो ये भी इम्पोर्टेंट होता है कि विच इज द सीवियर वन, सो वो भी आपको यहाँ पे चेकआउट करना चाहिए। नेक्स्ट साइक्लोन अम्फन अगर देखोगे तो यहाँ पे जनरली टेम्परेचर बहुत ही ज्यादा इंक्रीज हो गए थे, इसलिए अम्फन की इंटेंसिटी ज्यादा थी मई मंथ में जो आया था, ऑलमोस्ट 32 to 34 डिग्री सेल्सियस, वन ऑफ द हाईएस्ट एवर रिकॉर्डेड टेम्परेचर यहाँ पे था। तो दैट्स वाई इसकी इंटेंसिटी ज्यादा थी एंड सडनली फॉर्म होके ये हिट होता है कहाँ पे, वेस्ट बंगाल एंड सम ऑफ द बांग्लादेश के पार्ट में, इवन दो इन ओडिशा ऑल्सो, एंड उनको रेन्यूमरेशन भी प्रॉपरली दिया है, तो वो उसके रिगार्डिंग मैंने ऑलरेडी अपलोड किया है वीडियो, ओके। सो अम्फान इज द फर्स्ट ट्रॉपिकल साइक्लोन ऑफ द 2020 नॉर्थ इंडियन ओशन। तो अम्फान पहला था, नॉट निसर्ग, अम्फान वॉज द फर्स्ट इन द बे ऑफ बंगाल, बट इन अरेबियन सी फर्स्ट कौन सा होगा, दैट इज निसर्ग, ओके। सो अम्फान का नाम दिया था थाईलैंड ने एंड उसमें साइक्लोन अम्फन मेड लैंडफॉल कहाँ पे किया था, जैसे निसर्ग का लैंडफॉल कहाँ पे हुआ है, मुंबई में। सो सिमिलरली ये दीघा वेस्ट बंगाल एंड हतिया बांग्लादेश, यहाँ पे लैंडफॉल हुआ है अम्फान का, ठीक है। सो दैट इज द इम्पोर्टेंट पार्ट। सो नेक्स्ट इज एंड एक्चुअली हमने ये पूरा पार्ट कवर किया है सो सम प्रीवियस लेक्चर्स में, सो आई एम जस्ट स्किमिंग ओवर दिस पार्ट। सो 2000 में हमने ये कुछ कंट्रीज देखे कि जिन्होंने नेमिंग वगैरह किया था, तो वो लिस्ट आपको चेकआउट करना है एंड एरोसोल इम्पैक्ट, ये कुछ एक न्यूज में था कि अम्फान स्ट्रेंथ रेट ऑफ द ग्रोथ टू डिक्रीज एरोसोल इमिशन रिजल्टिंग फ्रॉम द लॉकडाउन इन साउथ एशिया टू कब स्प्रेड ओवर द नोवेल कोरोना वायरस डिसीज COVID-19 पैंडेमिक। सो एरोसोल एक्जैक्टली क्या होता है या एरोसोल का इम्पैक्ट साइक्लोन पे क्या होता है, तो एरोसोल इन द एटमोस्फेयर जनरली कॉज द प्री मैच्योर रेनफॉल and which does not allow the cyclone to increase the intensity. So, jitne aerosol zyada hoge, so utna kya hoga ki cyclone ki intensity kam hone mein help ho sakti hai. But abhi lockdown hai, so that's why pollution bhi kam hai. And different jo activities hoti hai, wo kam hai, isliye aerosol ka content bhi kya hua hai, air mein kam hua hai. So, agar ye aerosol ka intensity kam hai, so that's why ye cyclone kya hoga abhi, most intensified pattern mein hit hoga. Okay, similarly, jaise Amphan mein hua tha. So, ये इंपॉर्टेंट होगी, ये यहाँ पे कुछ आपको एग्जैक्टली क्लाउड्स कैसे फॉर्मेशन होता है या एरोसोल पैटर्न क्या होता है वो शो किया है, दैट इज सिमिलर टू रिड्यूस एरोसोल कंडीशन आर प्रेजेंट इन द केस ऑफ निसर्ग ऑल्सो, ठीक है। सो ये इंपॉर्टेंट है, इसलिए एरोसोल कम है, इसलिए इसकी इंटेंसिटी कैसे होगी, ज्यादा होगी। सो जस्ट रिमेंबर दैट पार्ट, ओके। इट इज द सेकेंड साइक्लोन इन द नॉर्थ इंडियन ओशन रीजन दिस ईयर आफ्टर द अम्फान इन द बे ऑफ बंगाल, ओके। सो साइक्लोन्स 19 में देखो बहुत ज्यादा साइक्लोन्स आए थे 2019 में, ऑलमोस्ट लास्ट ईयर अरेबियन सी रिकॉर्डेड 5 साइक्लोन्स। तो अरेबियन सी में इस साल जैसे निसर्ग आया, एक ही नहीं हो सकता है, मोस्ट प्रोबेबली और भी साइक्लोन यहाँ पे पॉसिबल अरेबियन सी में हो सकते हैं आने वाले टाइम में, ठीक है। तो लास्ट ईयर जैसे 5 साइक्लोन्स आउट ऑफ द 8 साइक्लोन्स कहाँ पे दिख रहे आपको, अरेबियन सी में, और जो कि 1902 के बाद, मतलब मोस्टली साइक्लोन्स बे ऑफ बंगाल में फॉर्म होते हैं ज्यादातर साइक्लोन, बट अभी लास्ट ईयर या फिर दिस ईयर मे बी प्रोबेबिलिटी हो सकती है। तो साइक्लोन्स अरेबियन सी में क्यों ज्यादा फॉर्म हो रहे, तो इट जस्ट बिकॉज ऑफ द ग्लोबल वार्मिंग और क्लाइमेट चेंज की वजह से हम बोल सकते हैं कि 90% ऑफ द हीट ट्रैप्ड बाय द ग्रीन हाउस गैस इमिशन गोज इनटू द वर्ल्ड्स ओशन। सो वी कैन से तो वो एक रीजन हो सकता है कि अरेबियन सी में कंपैरेटिवली ज्यादा क्या आ रहे कि तो साइक्लोन्स क्रिएट हो रहे। तो जैसे लास्ट ईयर में अगर आप देखोगे तो पापू के आया था जनवरी में, देन फनी एक आया था, वायु आया था, देन उसके बाद हिक्का, क्यार, महा, बुलबुल, पवन। सो ये पवन वॉज द लास्ट वन। सो ऐसे टोटल 8 साइक्लोन्स आए थे, तो उसमें से 5 कहाँ पे आए थे, अरेबियन सी में।
So please remember those points. Okay, so cyclone exactly kya hota hai? The term cyclone is derived from the Greek word cyclos and meaning coiling of snake. Like aise kuch uska meaning hota hai. Then cyclones are created by atmospheric disturbance around the low pressure area, and cyclones are usually accompanied by the violent storm, severe weather condition, etc. So इनका spiraling movement होता है because of the Coriolis force, and ये होता है northern hemisphere में counterclockwise and southern hemisphere में ये कैसा होगा clockwise direction. So last कुछ 35 deadliest कुछ ऐसे cyclones है तो वो आपको याद रखना है, that is Great Bola cyclone, that is Bangladesh में आया था 1970 में, almost 3 lakh plus यहाँ पे death हुई थी, and उसके some of the और भी कुछ examples है तो but severe recent one अगर आप देखोगे तो Great Bola cyclone था, तो ये भी आपको देखना चाहिए. Then reasons क्या होते हैं cyclone create होने, ये world के कुछ cyclonic tropical cyclones के कुछ areas है कि जो mostly Tropic of Cancer and Tropic of Capricorn के बीच में create होते हैं, जैसे ऑस्ट्रेलिया में हमने विली विली देखा, यहाँ पे चाइना में या फिर पैसिफिक में हम टाइफून देखा है, देन यहाँ पे हरिकेन्स देखे, टोर्नेडोज देखे. सो दीज आर सम नेम्स ऑफ द रीजनल नेम्स ऑफ द साइक्लोन. ठीक है, तो उसके बियॉन्ड हम अगर देखेंगे तो यहाँ पे क्या होगा कि एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन यहाँ पे होता है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में एंड सदर्न हेमिस्फीयर में क्लॉकवाइज. ठीक है, जो हाई टू लो कैप्चर होते हैं वो. ठीक है, तो यहाँ पे रीजंस क्या होते हैं, तो ट्रॉपिकल वाटर या वार्म ओशन करंट, ठीक है, ये भी एक रीजन होता है. देन इंक्रीज इन सी सरफेस टेम्परेचर इन लेट समर. Then tropical cyclone move east to west. ये सबसे important feature है because trade winds का impact होता है. So that's why यहाँ पे जो cyclone hit हो गए, create हो गए, तो वो कहाँ पे hit हो गए, east coast को. And यहाँ पे जो Arabian Sea में create हो गए, तो वो mostly कहाँ पे होते हैं, Yemen, Oman, then we can say Iran, etc. या फिर Pakistan and exceptionally in Gujarat and Maharashtra. जैसे कि इस साल का निसर्ग एक exception है वैसे. Okay. So easterlies impact is most important. Okay. For this movement. तो अगर आप ये देखोगे तो देखो यहाँ पे भी आपको अटलांटिक में जो क्रिएट हो रहे हैं वो भी कहाँ पे हिट हो रहा है, एग्जैक्टली ईस्ट की तरफ, सॉरी ईस्ट टू वेस्ट की तरफ फ्लो हो रहे हैं बिकॉज ऑफ द ईस्टरलाइज इंपैक्ट या फिर ट्रेड विंड इंपैक्ट. सो सिमिलरली आपको टाइफून भी देखो वही डिरेक्शन से दिखेगा. तो जितना ज्यादा टाइम ये स्पेंड करते ओवर द ओशन और सी सर्फेस, उतनी इनकी इनकी इंटेंसिटी इंक्रीज होती है. सो दैट्स व्हाई टाइफून एंड हरिकेन्स आर द मोस्ट इंटेंसिव अमंग द ऑल साइक्लोनिक ओरिजिन्स. ठीक है, सो वो एक इम्पोर्टेंट बात आपको याद रखनी है. फिर उसके बाद सम ऑफ द टेम्परेट साइक्लोन्स भी होते हैं, बट दे आर नॉट इंटेंसिफाइड लाइक ट्रॉपिकल साइक्लोन्स. तो बिकॉज वो लो प्रेशर के डिप्रेशन से नहीं तो हाई प्रेशर से जनरली क्रिएट होते हैं. सो बस उतना ही आपको देखना है. एंड उसके बाद ये कुछ कैटेगरीज है, कैटेगरी 1, 2, 3, 4 लाइक दिस. एंड कैटास्ट्रोफिक कब हो गए, 250 प्लस है. एक्सट्रीम डैमेजेस कब हो गए, 209 to 250 के आसपास होगा. Then some of the, यहाँ पे आपको दिखेगा कि एक्सट्रीम साइक्लोन्स कब कहा जाता है, तो 210 या 220 प्लस उसका जाता है स्पीड, विंड स्पीड. सो तब हम उसको क्या कहेंगे, एक्सट्रीम और कैटास्ट्रोफिक. ओके, या सीवियर, सीवियर साइक्लोन हम जनरली बोल सकते हैं, या वेरी सीवियर साइक्लोन, ये कब हो गया, 220 प्लस इसकी स्पीड जाती है तो. ठीक है सर, सो दीज आर द सम पैटर्न. सो हाउ साइक्लोन्स आर नेम, ये हम थोड़ा सा और देखते हैं कि WMO, इनिशियली अ कमिटी ऑफ WMO started preparing and maintaining the names of the cyclone. Initially wahi naam dete the, but uske baad some of the years ke baad, so unhone ye naam dene ki jo method hai to wo distribute ki in 5 such regions. To RSMC usme se ek tha, US National Hurricane Center, Mauritius Meteorological Service, Australian Bureau of Meteorology and Indonesia Meteorological Department and Fiji Meteorological Service and New Zealand Meteorological Department. To aise total 5 yahan pe such regional bodies hai, to usme se RSMC IMD. तो यहाँ ये नाम देता है कहाँ पे, इंडियन ओशन, बे ऑफ बंगाल एंड अरेबियन सी में जो साइक्लोन्स क्रिएट हो गए उनको. सो इंडिया ने ये टोटल डिस्ट्रीब्यूट किए ये पावर्स टू द अदर 7 कंट्रीज, मीन्स टोटल इसमें 8 कंट्रीज है. सो उसमें से पहले बांग्लादेश आएगा, देन इंडिया, देन मालदीव्स, म्यांमार, ओमान, पाकिस्तान, श्रीलंका एंड थाईलैंड. सो जनरली आप बिट्स फॉर्म ऐसे कुछ उसको ईजी होने के लिए कुछ ट्रिक है तो वो याद रख सकते हो. So these are some cyclone and इसकी extremity भी यहाँ पे show की है कि about 220 plus होगा तो it is super cyclonic storm, इसको बोला जा सकता है, जो कि अम्फान था last. Okay, so इसके कुछ Indian Meteorological Department है, cyclone warning organization structures भी है कि जो यहाँ पे आपको distributed दिखेंगे, तो इसके कुछ centers है like मुंबई, पुणे, अहमदाबाद, कोलकाता etc. तो ये cyclone warning organization structure है इंडिया का. Okay, so साइक्लोन एग्जैक्टली लो प्रेशर की वजह से क्रिएट होता है या फिर जहाँ पे टेम्परेचर, सी सरफेस टेम्परेचर जब इंक्रीज होता है तब क्या होगा कि इवेपोरेशन लीड होगा या फिर वहां की एयर जो है वो
जनरली लाइटर होगी एंड अपवर्ड मूवमेंट लाइक दिस स्टार्ट होगा उसका, ठीक है। सो वो जब अपवर्ड मूवमेंट करेगी तब लो प्रेशर पे क्या होता है कि अपवर्ड लेवल पे जाने के बाद डाइवर्जन स्टार्ट होता है एंड यहाँ पे क्लाउड फॉर्मेशन कंडेंसेशन होगा, जितना अपवर्ड जाएगा उतना टेम्परेचर कम होगा एंड कंडेंसेशन स्टार्ट होगा एंड उसके बाद यहाँ पे क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड्स क्रिएट होते हैं एंड रेनफॉल स्टार्ट होता है एंड दैट टाइप ऑफ रेनफॉल इज नोन एज द साइक्लोनिक रेनफॉल, ठीक है। तो जनरली यहाँ पे जो असेंडिंग लिंब दिख रही है आपको जहाँ पे एयर असेंड कर रही है तो वो होते हैं वॉल ऑफ द साइक्लोन एंड इन बिटवीन द वॉल ऑफ द साइक्लोन देर इज द आई ऑफ द साइक्लोन। सो ये जो इन बिटवीन पार्ट है असेंडिंग लिंब के लो प्रेशर के, सो वो होता है हाई प्रेशर जोन। सो जस्ट रिमेंबर दैट यहाँ पे हाई प्रेशर मीन्स इनर जोन होता है एंड यहाँ पे डिसेंड करती है, सो दैट्स वाई जहाँ पे यहाँ पे डिसेंड होगी एयर तो वहां पे क्लियर स्काई होगा। सो ऑलवेज एट द आई ऑफ द साइक्लोन देर इज अ क्लियर स्काई, ओके। सो यहाँ पे कोई स्काई नहीं होगा या फिर आप इसके बिटवीन भी खड़े हो तो आपको काम टेम्परेचर होगा या फिर वी कैन से द काम विंड एक्टिविटीज होगी, मतलब वो आपको फील नहीं होगा जनरली, ठीक है। सो दैट इज द काम रीजन कौन सा होता है साइक्लोन में, तो दैट इज बिटवीन द वॉल ऑफ द साइक्लोन दैट इज आई ऑफ द साइक्लोन। ये 20-30 किलोमीटर तक एक्सटेंड हो सकता है, ठीक है, एज पर द इंटेंसिटी ऑफ द साइक्लोन, ओके। सो एग्जैक्टली जब साइक्लोन इंटेंसिफाई होगा तो उसकी स्पीड इंक्रीज होगी एंड उतना ही साइक्लोन वो इंटेंसिफाई होगा। सो ये कुछ उसके पैटर्न है। सो देखो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में साइक्लोन्स कैसे रोटेट करेंगे बिकॉज ऑफ द कोरिओलिस फोर्स, उनका स्पाइरल जो कि कॉन्वर्जेंस है लो प्रेशर में तो वो कैसे होगा एंटी क्लॉकवाइज। जस्ट रिमेंबर दैट साइक्लोन्स इन नॉर्दर्न हेमिस्फीयर कैसे हो गए काउंटर क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज एंड इन सदर्न हेमिस्फीयर कैसे हो गए वो उनका रोटेशन ट्रॉपिकल साइक्लोन का दैट इज द क्लॉकवाइज। जस्ट रिमेंबर दैट ये क्लॉकवाइज होगा एंड ये है रहते एंटी साइक्लोन मीन्स टेम्परेट साइक्लोन, तो उसका इनका एग्जैक्ट अपोजिट होगा। नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में कैसे हो गए क्लॉकवाइज जो कि टेम्परेट मीन 30-60 डिग्री नॉर्थ में अगर आप देखोगे तो जो टेम्परेट साइक्लोन्स होते तो उनका स्पाइरलिंग कैसे होगा ये हाई प्रेशर के ड्यू टू होता है जैसे मैंने प्रीवियसली कहा था। तो वो कैसा होगा जनरली हाई प्रेशर के ड्यू टू होता है इसलिए यहाँ पे आपको दिखेगा कि क्लॉकवाइज पैटर्न है एंड सदर्न हेमिस्फीयर में 30 डिग्री टू 60 डिग्री साउथ में अगर देखोगे आप 30 डिग्री साउथ टू 60 डिग्री साउथ तो यहाँ पे एंटी सॉरी टेम्परेट साइक्लोन्स या एंटी साइक्लोन्स कैसे हो गए तो एंटी क्लॉकवाइज डिरेक्शन हो पाएंगे, ओके। सो आई होप यू अंडरस्टैंड। देखो यहाँ पे भी कुछ एग्जांपल्स है कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में आप जाओगे तो देखो यहाँ पे ये क्लाउड या फिर ओवरऑल साइक्लोन का मूवमेंट आपको एंटी क्लॉकवाइज दिख रहा है एंड वही सदर्न हेमिस्फीयर में आपको न्यूजीलैंड वगैरह पार्ट में अगर आप देखोगे तो क्लॉकवाइज डिरेक्शन में इनका स्पाइरलिंग मूवमेंट हो रहा है, ओके। सो आई होप यू अंडरस्टैंड ऑल द पार्ट्स रिलेटेड टू निसर्ग। तो निसर्ग देखते अभी करंट पार्ट है तो जैसे हिट होगा उसके जैसे क्या क्या लॉसेस होने वाले हैं तो वो आपको आगे दिख ही जाएगा, ठीक है। एंड उसके रिगार्डिंग जो भी अपडेट्स होंगे तो हम अपडेट कंटिन्यूसली देते रहेंगे एंड जो भी अम्फान रिलेटेड डिटेल इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे प्रोवाइड किए गए। सो स्टे ट्यून एंड प्लीज सब्सक्राइब फॉर द नेक्स्ट वीडियो और वी कैन से द एग्जैक्टली जो अपडेटेड वीडियो होगा रिलेटेड टू निसर्ग तो वो डेफिनेटली हम इसमें अपलोड करेंगे, ओके। सो थैंक यू।